तो देखिए, ये हमारा बाइक है। बाइक भी मतलब बहुत धुल हुआ है चारों तरफ से। देखिए, और आप लोग देख ही सकते हैं कि ये ब्लॉगर मोय मेरा यूट्यूब चैनल का नाम इधर मैं मेंशन किया है। सामने भी है और देखिए इधर भी है सॉकेट में, पीछे का सॉकेट में। और सामने की तरफ देखिए इस सॉकेट में भी है। तो अगर मेरा बाइक कहीं पे रखता हो तो पार्किंग करके अगर किसी आदमी ने देखा तो ये बाइक है तो यूट्यूब चैनल भी सर्च कर सकता है, नाम देख के ब्लॉगर में, और सब्सक्राइब भी कर सकता है। इसलिए मैं ये चैनल का नाम लिखा है। तो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। तो मैं आज जा रहा हूँ मेरा बाइक सर्विसिंग करने के लिए। तो देखते रहिए, बाइक सर्विसिंग करूँगा आज। NS 160 है मेरे पास, नया लिया है, नंबर प्लेट पे आया नहीं है। देखिए, देखने से नंबर प्लेट आया नहीं है। तो देखते रहे, आज पूरा फुल्ली पूरा धमाकेदार वीडियो बनाऊंगा। थोड़ी देर में मुझे भवानीपुर मिलेगा, तो देखते रहिए। भवानीपुर का पास से है, भवानीपुर ही है ये बजाज शोरूम। तो उधर ही जा रहा हूँ मैं, बजाज डीलर में मेरा बाइक को सर्विसिंग करने के लिए। आज सुबह ही मैंने फैसला कर दिया था जो बाइक को सर्विसिंग करूँगा भवानीपुर जाके। लेकिन मेरा बाइक को मैंने भवानीपुर से नहीं लिया, बाइक को लिया था मैंने बरपट्टा रोड से। लेकिन अभी बरपट्टा रोड सर्विसिंग करने के लिए इतना दूर जाने से क्या फ़ायदा, जाके मैं क्या करूँगा, खामखा तेल ही पूरेगा मेरा। तो क्योंकि ना मैं भवानीपुर ही सर्विसिंग कर लेता हूँ, मेरा नियरेस्ट यही है। तो यही है फाइनली भवानीपुर। तो देखिए भवानीपुर का नज़ारा, और मुझे जाना है राइट में। तो मैं अभी राइट टर्न लिया। राइट टर्न लेने के बाद में 2 मिनट लगेगा और थोड़े आगे है भवानीपुर। देखिए यही था पॉइंट पुलिस। मैं साइड से जा रहा हूँ, रोड का साइड से, क्योंकि उधर में जाने से मेन रोड में उड़ने के लिए जाने के लिए उधर पॉइंट पुलिस का सामना करना पड़ता है। मुझे डर लगता है, लाइसेंस नहीं है ना, इसलिए। तो इसी में रॉन्ग वे से जा रहा हूँ, लेकिन 1 मिनट है ना थोड़ी दूर। तो वो सामने देख सकता है, यही था बजाज शोरूम। तो देखिए यही है बजाज शोरूम। लेकिन शटर तो क्लोज लग रहा है, क्या करूँगा, बहुत वेट करना पड़ेगा। तो बंद है ना क्या आज, देखिए शटर क्लोज है। तो मैं इधर से चला जाऊँगा अभी।
शटर बंद है तो क्या करूँगा, कितना टाइम लगेगा आने के लिए। मेरा ड्यूटी भी है तो चला जाता हूँ। तो मैं रिटर्न करके मैं घर में जाने वाला था। बीच में मेरा कोयगो से मैं नियरेस्ट एक बाजार शोरूम है, इसमें जाके देखता हूँ इसमें होता है या नहीं। बाइक को खड़ा पार्किंग कर दिया, अभी अंदर में जाके देखता हूँ कोई है या नहीं। सामने तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है, अंदर जाके देखता हूँ कोई है या नहीं। परेशान हो गया, जिधर जाता उधर ही बंद है। तो इधर में तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है, सिर्फ बाइक है और कोई आदमी दिखाई नहीं दे रहा है। अंदर में जाता हूँ आराम से। इधर में कोई नहीं है तो क्या करें, तो और अंदर जाता हूँ, देखता हूँ कोई है क्या नहीं। फाइनली कोई दिखाई नहीं दे रहा है मुझे। आज सर्विसिंग होगा या नहीं। और इधर में आदमी दिखाई दिया है, इधर में काम कर रहा है, सर्विसिंग कर रहा है लगता है। और एक पार्सर है वो धुलाई कर रहा है, तो ठीक है धुलाई करने दो। मैं इसको ओके सर्विसिंग होगा, हाँ सर्विसिंग होगा बोला, ठीक है। तो मैं इधर ही सर्विसिंग करूँगा। तो सर्विसिंग कैसे करता हूँ आज मेरे NS 160 को, तो आप लोग देखते रहिए और वीडियो का आनंद लेते रहिए। लेट्स स्टार्ट। अभी मैं बाइक अंदर लेके आऊँगा, गेट खोल देंगे, गेट खोलेगा ये आदमी। हाँ बाइक को मैं अंदर लेके आ रहा हूँ, देखते रहिए। ठीक है, मैं बाइक को अंदर लेके जा रहा हूँ। क्या हुआ मुझे लगता है थोड़ा ब्रेक का प्रॉब्लम है, कभी कभी मतलब लगता नहीं। ये सेकंड सर्विस है मेरा बाइक का। कितना कॉस्ट जाता है, कितना पैसा लगता है, क्या क्या चेंज करता है, सारा कुछ इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा। 160 है मेरा ये NS का। तो थोड़े बाद मेरा बाइक को ऊपर उठाएगा, तो इसको हम अभी पेपर दिखाएंगे। मेरा सेकंड सर्विस है तो अभी लिख के देगा। ये तो बार बार कस्टमर केयर से कॉल आएगा कि सर्विसिंग किया नहीं, तो सर्विसिंग कर कीजिए, शोरूम में आके आपका नियरेस्ट शोरूम में आके सर्विस कीजिए। तो इसका झंझट अभी ख़त्म कर देता है सर्विसिंग एक्टिवेट करके। तो मेरा मोबाइल में ये आदमी मैसेज देगा, OTP देगा, OTP इसको वेरीफाई करना है, लेकिन OTP नहीं आ रहा है बोल रहा है, बाद में OTP देगा। पहले सर्विसिंग कर लेता है OTP का होंडा शोरूम। तो बाइक को फाइनली अभी ऊपर में उठाया, तो
देखते रहिए कैसे करके सर्विसिंग करता है। तो देखिए अभी मेरा बाइक को ऊपर में उठा रहा है, हवा से ऊपर में उठाया बाइक को। डर लग रहा है गिरेगा तो पूरा जाएगा, लेकिन सर्विसिंग जितना करता है ये लोग क्या करता है यार से हवा से। तो सर्विसिंग करने दो, हम लोग देखते रहता है क्या करता है ये आदमी। तो देखिए सर्विसिंग होने के बाद धुलाई करने के बाद में अभी गाड़ी को थोड़ा सूखने दे रहा है ये लोग। सीट बहुत भीगा है। तो मेरा कॉस्ट गया 1000 रुपया, 1000 रुपया हुआ सेकेंड सर्विसिंग में।